इतनी तेज हो रही है बारिश। लाइट तो बहुत ज़्यादा हो रही है। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। आप लोग बताइए, आप लोग कैसे हैं? आप लोग सब बारिश हो रही है कि नहीं बताइएगा। अभी बाहर का मुझे को लगता है उसकी वजह से मैं अभी सही जगह से दूर आ रही हूँ। और बिहार में तो पूरा गाँव हमारा डूब जा रहा है, सब दिख रहा है न्यूज़ में। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कुछ है बारिश कैसी हो रही है। हमारे यहाँ भी हो रही है लेकिन ठीक है, अच्छा है। तो उसी की वजह से लाइट भी कटा हुआ है, क्या नहीं दिखा रही।